जी हाँ दोस्तों, सत श्री अकाल। मैं थोड़ा अपना अनमोल संधु। सो अज असी कोटपुरे पहुंचे हैं शाइन मेकओवर सलून एंड अकैडमी के दिखाने थोनू दृश्य। मैम सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। कोटी को? हाँ जी हाँ जी। असी अज सलून विजिट किया सी। हाँ जी। की करवा रहे हो तुसी इत्थे? सर इन्हां दा 6 मंथ ते 1 ईयर दा कोर्स चल रहा है। काफी लड़कियां जी इन्हां सब मेरे कोल जेड़ी कि इत्थे सिख रही ते कुछ सिख भी जा चुकी हैं इत्थों ते बाकी तुहाडे सामने है जेड़ी लड़कियां इत्थे सिख रही ने जी। हाँ जी। मैम केड़ा केड़ा कोर्स जेड़ा तुसी करवा रहे हो, किन्ने तरह दे कोर्स तुहाडे कोल चलदे ने एट ए टाइम? सर इस टाइम मेरे कोल 2 चल रहे जिदे विच कि असी हुण न्यू लेके आए हां जेड़ा कि 2 मंथ दा हैगा साडे कोल, उह स्पेशली नेल ते हेयर जिवें कि मेकअप दा हैगा ते 1-6 मंथ दा मेरे कोल कोर्स हैगा जेड़े कि लड़कियां बेसिक करदियां उस विच ते जेड़ा कि 1 ईयर दा उहदे विच थोड़ा जिहा केमिकल वर्क वगैरह एडवांस आ जांदा जी। इहदे लई क्वालिफिकेशन की होनी चाहिए मैम? जेड़ा बच्चा कोर्स करना चाहुंदा उहदे लई क्वालिफिकेशन की होनी चाहिए? 10th प्लस 2 जां फिर ग्रेजुएशन? हांजी 8th भी चल जांदी जी, 10th भी चलदी है, प्लस 2 भी चलदी है जी। घट तो घट 8 पढ़िया होना चाहिए स्टूडेंट? हाँ जी हाँ जी। जे कोई स्टूडेंट ऐदा का जो नहीं पढ़िया जो इंटरस्ट है सलून दे विच तां उहनूं तुसीं ਇੱਥੇ ਕਲਾਸ ਵਗੈਰਾ ਲਗਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ? ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਲਗਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਲਗਵਾ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਆਫਟਰ ਕਲਾਸ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਵਗੈਰਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਰਾਉਣੇ? ਹਾਂ ਜੀ ਸਾਰਾ ਸਲੂਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਲਾਸਿਸ ਲੱਗਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਰਟ ਕਰਵਾਉਣੇ ਹੋ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮਹਿੰਦੀ ਲਗਾਉਣਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੈੱਡ ਵਾਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਨੇਲ ਆਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸਟੂਡੈਂਟ। ਉਹ ਕਿ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਸਮੇਂ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਜਿਹੜੀ ਆਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕੀਏ ਅਸੀਂ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ। स्टूडेंट जी बेनिफिट की है ਕੁਛ ਮੇਕਅਪ ਵਗੈਰਾ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਹ ਫਸਟ ਸਟੈਪ ਹੈ ਜੀ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਬੌਂਡਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਕਰਕੇ ਹੈਡ ਵਾਸ਼ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਮ। ਓਕੇ ਅਗਲੀ ਆਰਟ ਹੋ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਇਸ ਸਮੇਂ? ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਥਰੈਡ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਥਰੈਡ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ। ਲੋ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਰਟ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਕਰਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, ਕੁਛ ਵੱਖਰੀ ਆਰਟ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੋਈ ਤਾਂ ਮਹਿੰਦੀ ਲਗਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਨੇਲ ਦੀ ਆਰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਆਰਟ ਹੈ ਬੰਦੇ 'ਚ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੈ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਰਕਰਾਰ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਆਰਟ ਸਿੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਲਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦੇ 'ਚ ਹਰ ਦਮ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਿੱਖੀ ਕਲਾ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਰਨ ਤੱਕ ਸਾਥ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਕਲਾ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਬੰਦਾ ਕਦੇ ਵੀ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਮ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਦੁਬਾਰਾ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਆਪਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਲੂਨ ਵਿਜਿਟ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਤੇ। ਕਾਫੀ ਆਰਟਸ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਡਿਊਰੇਸ਼ਨ ਰੱਖਿਆ ਕੋਈ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰੱਖਿਆ, ਕੋਈ 1 ਈਅਰ ਦਾ ਰੱਖਿਆ, 1 ਸਾਲ ਦਾ, ਇਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕਵਰ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਕਈ ਵਾਰੀ ਓਵਰ ਟਾਈਮ ਵੀ ਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਕਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਥੋੜਾ 1 ਮੰਥ ਜਾਂ 2 ਮੰਥ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਓਕੇ ਤੇ ਮੈਮ, ਜਿਹੜੇ ਕੋਰਸ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 6 ਮੰਥ ਵਾਲਾ ਜਾਂ 1 ਈਅਰ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਫੀਸ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ, ਫੀਸ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਰੱਖੀ ਹੈ? ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਉਸ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੀਸ ਵਗੈਰਾ ਦਾ, ਫੀਸ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਫੀਸ ਭਰਤੀ, ਹਾਂਜੀ 6 ਮੰਥ ਦੀ ਇਕੱਠੀ ਫੀਸ ਭਰਾਉਂਗੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਮੰਥਲੀ ਸੀ, ਮੰਥਲੀ ਫੀਸ ਭਰਾਉਂਗੇ, ਮੰਥਲੀ ਭਰਾਉਂਗੇ। ਜਿਹਦੇ ਟਾਈਮਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਕੀ ਰੱਖੀ ਤੁਸੀਂ ਸਲੂਨ ਦੀ? ਟਾਈਮਿੰਗ ਸੀ ਆ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ
मेरा नाम सिमरजीत कौर है। मैं इत्थे पिछले 1 ईयर तो काम कर रही हां। मेरा जिहड़ा कोर्स सी ओह 1 ईयर दा सीगा। मेरा ऑलमोस्ट सारा वर्क डन हो गया है। मेरा मेकअप चल रहा है ते ओहदे लई जिहड़ा मेरा इत्थे 1 साल दा एक्सपीरियंस सी ओह बहुत वधिया रहा। मैम दा बिहेवियर बहुत वधिया सीगा। असीं बहुत वधिया तरीके नाल काम सिखिया इत्थे। उहनां ने सानूं हर चीज डीपली जाके समझाई। गुड आफ्टरनून, माई नेम इज गुरप्रीत कौर। मैनू इत्थे 1 ईयर हो चुके ने। एडवांस मेकअप, नेल आर्ट एंड हेयर केमिकल वर्क। सत श्रीकाल जी, मेरा नाम अंजीत कौर है। मैं इतने 6 मंथ वाला कोर्स कर रही हूँ जो कि मोस्टली कंप्लीट होने वाला है। 6 मंथ वाला बेसिक कोर्स है जिदे विच नेल आर्ट, हेयर कट ते स्किन दा है। सत श्रीकाल जी, मेरा नाम गुरमनदीप कौर है। मैं इतने 1 ईयर का कोर्स लिता हुआ सी। मतलब मैं 1 ईयर हो गया इतने। मैं बहुत वधिया लग्या इतने सीखने नाल, क्योंकि वक् वक् तरह की एक्टिविटी होंगी वा इतने। वो मैं थोड़े समय में सीख लिया। जिम्मे मेरा 1 ईयर का कोर्स है, मैं 1 ईयर तो पहला सीखा वा। कुछ कि है एक्टिविटी जो साड़ियाँ चल रही वा, बाकी जड़ियाँ हो गई ऑलमोस्ट डन आ मेरिया। सानू मैम बहुत वधिया सिखाते हैं। मेरा नाम मंजू राणी है ते मैं इतने 1 साल तो कोर्स सीखती पई हाँ। तो हूँ मेरा 6 महीने का कोर्स पूरा होया है। तो मैनू क्लीजिंग तो लैके स्पा, हेयर कट, तो स्पा, रिबोंडिंग, कैराटिन, ये बहुत कुछ सीखने को मिले है। तो साढ़े सत श्रीकाल जी, मेरा नाम नवदीप कौर है। मैं इतने 1 साल का ADHD कोर्स कर रही हूँ। तो मेरा इस कोर्स का एक्सपीरियंस बहुत वधिया रहा है। तो मैनू इतने बहुत वधिया चीज़ा सीखने को मिली हैं। सत श्रीकाल, मेरा नाम कुलविंदर कौर है। मैं 1 ईयर वाला कोर्स लिया है इतने। मैनू इतने ज्वाइन किए 3 मंथ हो गए हैं। इतने मैं हेयर स्टाइल तो फेशियल क्लिनजिंग वगैरह, मेहंदी आर्ट सब कुछ कर लैंदी हाँ। कुछ साड़ियाँ एक्टिविटीज चल रही हैं। थैंक यू जी। हाँ दोस्तों, तो यह सारी टीम आ, ये सारे स्टूडेंट्स ने, मैम खड़े ने बिच, जिहड़े स्टूडेंट्स इतों सीख रहे ने, कोई कोचिंग लै रहे ने, तो इन्होंने वक् वक् तरीके की जी आर्ट आ सू दसी है भी असं यही तरीके की जी आर्ट आ कर रहे हैं। इतने नेल वगैरह की आर्ट आ, मेहंदी की आर्ट आ, कोई भी तरह की आर्ट आ दोस्तों। हर एक आर्ट का अपना महत्व हों, अपनी इंपोर्टेंस होंगी है। तो थोनों इतने जेडे स्टूडेंट दिखाए ने, यह लंबे समय तो मतलब कोई 6 महीने तो या कोई 1 साल तो जो कोर्स कर रहे हैं। आप अगले पार्ट के इतों के जेडे होर तरह की आर्ट्स ने वह दिखावे। मैम इस तो बाद आप कोई आर्ट होर दिखा सकते हैं? कि तरह की आर्ट आप दिखा सकते हैं जी अगले पार्ट के? कोई नेल वगैरह की आर्ट करके दिखाइए क्लीयरली, डीपली आप कंसैप्ट क्लीयर करा कि आर्ट करनी है जी। ठीक है जी। सो दोस्तों, मिलते हैं फिर। धन्यवाद सारिया का, टीम का जिन्होंने आपू इना समा दिता आर्ट करके दिखाई है। तो वीडियो के नैक्सट पार्ट के कोई ना कोई जरूर जरा वधिया एक आर्ट नूं दिखावांगे, उहदी पेशकारी दिखावांगे कि किन्ने समय दे विच तुसीं आर्ट कर सकदे हो, किहड़े वे नाल कर सकदे हो, किहड़े किहड़े तरीके ने, किहड़े किहड़े प्रोडक्ट यूज हुंदे ने। ए टू जेड आपां ऑल एक्टिविटी जिहड़ी तुहानूं यूट्यूब ते जरूर पावांगे। तां तुसीं चैनल नूं शेयर जरूर करना, जिहड़ी इह वीडियो है इहनूं